अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल बाइक बस्टर। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड, आज एक नई बाइक के साथ आपकी खिदमत में पेश हुए हैं और एक ये कह लें कि हमारी प्रोजेक्ट बाइक है। इस पर हम अभी काम हमारा जारी है। तो मैंने कहा सोचा चलें आज आपको इसी 100 सीसी बाइक है ये, इसी की क्यों ना आपको कुछ स्पेक्स और कुछ मॉडिफिकेशन बताएं। और हमने इसको फुल्ली ट्यून्ड आल्टर बाइक बनाना है इंशाल्लाह। तो इसके मैं आपको आज अभी कुछ इसकी इंजन के बारे में बताता चलूँगा कि कुछ टॉर्क है, कुछ मॉडिफाइड है इसमें, और जो इसमें हमारा बाकी जो काम है उसके मतलब भी आपको इस वीडियो में बताता चलता हूँ मैं। तो आइए शुरू करते हैं इसके फर्स्ट ऑफ ऑल इंजन की तरफ से। तो फ्रेंड्स, जैसा कि इसका हेड सिलेंडर आप पहले देख सकते हैं, इसका 50 बोर और 50 इसका स्ट्रोक है। 97 क्यूबिक सेंटीमीटर इसकी डिस्प्लेसमेंट है। और इसके अंदर हमने 4 क्लच प्लेट्स और 3 प्रेशर प्लेट्स हैं इसमें, और वो जापानीज़ ही हैं। और प्लग इसमें एनजी के का जी पावर है जो YBR वगैरह में और 70 सीसी बाइक में लगा था। होंडा CG 125 में नहीं लगता क्योंकि वो बड़ा होता है। और कार्बोरेटर के आपको बताऊं कि इसमें हमने अब इसका कार्बोरेटर की कुछ सिलाई खुलाई हुई ताकि बाइक थोड़ा ज़्यादा भागे। और ये कुछ मॉडिफिकेशन है इस बाइक पर, स्टिकरिंग हमने कराई हुई है। और ये इसका सलेंसर है, एग्जॉस्ट। जो इसका पिछला टायर है, पिछला टायर इसका ये देखें 275/18 का इसका पिछला रिम है। और इसका अगला रिम जो है वो 250/17 का है। प्रोजेक्ट बाइक है व्यूअर्स हमारी, अभी इस पर मज़ीद काम कर रहे हैं। और इसको मैंने जिस तरह पहले वीडियो में बताया कि इसको हमने फुल आल्टर बाइक बनाना है। ये देखें स्टिकरिंग इस पर, ये हमारा चैनल बाइक बस्टर F16 से इंस्पायर होकर इस पर फाइटिंग फैल्कन। और इसकी जो टैंक है वो तकरीबन 10 लीटर की टैंक है इसकी। और कंफर्टेबल सीट है इसकी। तो अब हम इस बाइक का आपको साउंड भी चेक कराते हैं और वीडियो के एंड पर इसकी टॉप स्पीड भी दिखाएंगे कि अभी इस हालत में कितने पर जा रही है, और जब इसको हम फुली अल्टर करा लेंगे तो तब कितने पर जाएगी। अभी मैं इसको स्टार्ट करता हूँ इस बाइक को, आपको इसका साउंड सुनाते हैं। बाइक वैसे ज़रा अभी बंद हो गई है। तो व्यूअर्स, अब हम चलते हैं इस बाइक की टॉप स्पीड की तरफ। और जाते जाते आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों से अपने शेयर करें ताकि हम ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आपके लिए लाते रहें। और जो भी आपको बाइक्स के मुतालिक जानना हो आप हमारे चैनल पर पूछ भी सकते हैं। कमेंट सेक्शन में हमसे रब्ता भी कर सकते हैं। और कुछ भाइयों ने हमसे रब्ता किया भी, और उम्मीद करता हूँ कि हमारे जवाब से सेटिस्फाई भी होंगे। तो आज की ये थी हमारी प्रोजेक्ट बाइक, और अब हम चलते हैं इस बाइक की टॉप स्पीड की तरफ। आइए चलें।